That is a bird named Shukulain in the village. In English, it is called Treepie. It is an insect eating as well as it eats grains also. यह शुक्लाइन नाम की जो चिड़िया दिख रही है, इसका एक नाम ट्रीपाई भी अंग्रेजी में। ये लंबी पूंछ वाली चिड़िया है जो कि सर्वाहारी है। इसकी आवाज़ को आप सुन सकते हैं। बड़े चाव से कीड़े मकोड़े तथा दाने भी खाती है। आई एम ट्राइंग टू गो नियर हर। मैं इसके पास जाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखते हैं कब तक हमारे रेंज में है। आप देख सकते हैं बैक साइड इसका, ये लंबी पूंछ, चोंच। She's crying. She want to say something. Us. Oh.